हाय फ्रेंड्स, माय नेम इज़ डॉक्टर नीलम पारवानी एंड आई एम एडवांस सुजोग थेरेपिस्ट। और आज आपके लिए मैं सुजोग में जो रेमेडी लाई हूँ वो है कफ यानी कि खांसी से रिलेटेड। जैसे ही वेदर चेंज होता है और सर्दियाँ आने लगती है, हम सबको अक्सर खांसी की शिकायत होती है। ऐसे में हम घर बैठे सुजोग के थ्रू कैसे खांसी को क्योर कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से। हम एक 1/2 इंच पेपर टेप लेंगे, उसमें इस तरीके से मेथी के दाने चिपकाएंगे और आपके थंब, राइट या लेफ्ट, जो भी थंब आप लेना चाहें, इस लाइन के बाद वाले एरिया, इस एरिया में इस पेपर टेप को इस तरीके से लगाएंगे। याद रखिएगा, मेथी के दाने पूरे थंब को कवर करने चाहिए और इस तरीके से लगा के इसको 4 से 5 घंटे रोज छोड़ देंगे और सुबह होते होते आपकी खांसी पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी। दिस रेमेडी इज बोथ फॉर वेट कफ एंड ड्राई कफ। सो होप यू एंजॉय दिस रेमेडी एंड हैव अ सेफ एंड हेल्दी फ्यूचर।